मुश्किल है यहाँ पे। देखिए कितनी मुश्किलें चलाते होंगे भाई बंदे। ना तो तोते से उड़ जाते ठंड में थे। जाट की गाड़ी यहाँ स्नो में के मजाक का खेल नहीं। अगर कोई बंदा फिसल गया तो सारी पेनल्टी आप पे आनी है उसकी। अगर नहीं देखोगे तो भाई तुमने राम देखेगा। तो कैसे हो सारे, मैं हूँ आपका अपना दारमान। आज की तारीख है 22 मार्च और आज तो भाई साहब बहुत बुरा हाल हो रखा। स्नो आ रहा है, तगड़ी स्नो पड़ रखी है 22 मार्च से ना। इतने दिन तक बहुत गर्मी पड़ी थी, जैसे कि गर्म मौसम हो रखा हो। मैं तो इसी तरह का आया करता, पर आज देखो आप कितने बुरा हाल हो रखा है। चेक इट आउट। मतलब एक बात नोटिस करिए मैंने, जब भी यानी सर्दियाँ जाने वाली होगी ना, विंटर्स, बीच में गर्मियाँ दिखा होगी और बाद में आपके तोते उड़ा देने वाली एक स्नो स्टॉर्म जरूर होगा। अभी मैं बस काम तो निकलने लग रहा हूँ और ये देखो क्या हाल हो रखा है यहाँ पे। ये देखो कि बिरान मट्टी हो रही है और ये देखो गाड़ी के हाल पूरी ढक्की पड़ी है स्नो पे। ये देखो कभी बर्फा हो रही पड़ी है। मैंने पहले गाड़ी स्टार्ट कर दी थी थोड़ी देर 10-15 मिनट के ढंग से साफ हो जाएगी। ईव जैसे हमारा ये टूल है ब्रश और स्क्रैपर इस साइड पर, इस गाड़ी में साफ करूँगा। पहले गेट बंद कर दो ना, सारी भीतर चली जाएगी। ये देखो पहले क्या करा रहा है, ऊपर की साफ करा रहा है ना, तो नीचे साफ कर दूंगा सारा का सारा, फिर उल्टी आ जाएगी स्नो, फिर कोई फायदा नहीं साफ करेगा। ये देखो वैसे ऊपर इतनी जरूरी नहीं है, अगर ऐसा हो ना तो स्क्रैपर तो साफ कर सके, पर शीशा है मैं करूँगा नहीं। क्यों अपनी गाड़ी खराब, अपनी गाड़ी का नाश मारा, इससे बढ़िया ऐसे कर लेंगे। ये देखो कितनी ज़्यादा स्नो है। एक रिया बाइक की गाड़ी खड़ी है, भरी पड़ी है स्नो है। थोड़े दिन पहले इतना बढ़िया मौसम हो रहा था ना गर्मियों का, ये बताओ। जब तक क्या यार कनाडा में 3W का कोई भरोसा नहीं करा करते। वर्क, वेदर, वुमन। कोई वुमन हर्ट मत हो जाइए भाई, मेरी बात है। ये तो भाई बड़े बुजुर्ग की और बात है। बस गाड़ी साफ हो ली है अपनी, एक साइड पर थोड़ी बहुत ही अभी होते। मेन यहाँ पर जरूरी है कि ऊपर तो साफ करनी है हमने, क्योंकि जब हम ड्राइव करेंगे ऊपर की स्नो किसी और गाड़ी में गिर जाएगी तो दिक्कत हो जाए। तो हमने जरूर सबसे जरूरी पहले ऊपर की साफ करनी होगा। जम्मी पड़ी है कभी बस भी। ये देखो फ्लरी सी है। असली स्नो दिखाऊं कितनी हो रही है, ये देखो जो कितनी होगी, मतलब जूता दबल ना आ रहा पूरा का पूरा। और ये टेम्परेचर हो रहा है -8 है, बतेरी ठंड हो रही है। और यहाँ पे ये और ध्यान रखना है कि नंबर प्लेट दिखती हो हमारी, ना तो उसका भी चालान हो जाए। गाड़ी गर्म कर दी थी मैंने, तो पहले देखो यो विंडशील्ड पहले साफ होगी मेरी, ना तो बड़ी दिक्कत हो जाती इसमें ना होती। ये देखो कैसे बर्फ जम रही है कड़ाके की। कौन कहता है नज़ारे है कनाडा में, ना कनाडा में नज़ारे, तो फिर ये स्वाद भी लेने पड़ा है भाई। एक साइड की होगी और इस साइड की फिर तो रहेगी, फिर करते हैं इस साइड भी लेकर राम का नाम। ये देखो हाथ ठर गया, हाथ ये कुल्फी जाऊंगी। ये देखो और ये देखो टायरा कुकर तले जल्दी पड़ी है। बस होगी ज्यादातर तो कितनी इतनी साफ तो नहीं करनी मैंने, इतनी के घर पहुंच जाऊंगा आराम से। ये देखो कब तक ये बातचीत होगी भाई, गर्म टेम्परेचर था। फिर मैं सोच रहा था इस बार नहीं होगा स्नो का हिसाब, क्योंकि गर्म टेम्परेचर था सारा,
पर एकदम तो धोखा दे देना, टेम्परेचर का भरोसा नहीं करना चाहिए कभी। ये देखो, ये डके लिखेंगे, जाट की गाड़ी। चलो इन्हें साफ कर दे, मजाक कम, बहुत ठंडा लगे ना ये, बस इधर निकलेंगे ताली ताली। उस होगी इतनी साफ ना हो रही क्योंकि जम्मी पड़ी यार, क्या करें, बुरा हाल है। बाकी तो यो जुगा जुगा चलेंगे ना वैसे हट जाएगी। बस बतेरी कर ली, देखो इतनी साफ करी भाई मैंने, ये देखो फिर भी बतेरी साफ कर ली। और क्या चाहिए, अपनी हैम्पटन ग्रे सोनाटा, ग्रे का सफेद होया पड़ा है। अरे इस ब्रश नहीं रख देते साथ पीछे, ये जरूरी होना चाहिए, ये तो बहुत जरूरी है ठंड में। झाड़ देना तो सारा गिल्ला हो पड़ा होगा। रमान भाई, इसके बाद सीधा घर जाऊंगा। मेरी वो है भाई, बाहर का काम हो जाए। ये देखो सारे जूता में, ये देखो जूता में स्नो लगी पड़ी है, ये भी साफ करने हैं। सारे पानी पानी। अरे ये ग्लव्स में काम पे तो था लाया था ना, तो तोते से उड़ जाते ठंड में था। ये तो चलेंगे फिर, आपने दिखाता हूँ पूरे राह में। हर रास्ते में टी-मोटर कॉफी पकड़ के, और रोड का हाल दिखाऊँ आपने, रोड का हाल क्या हो रहा आज। फिर चलते हैं घर पे। स्टे कंटिन्यू, आपका अपना द अरमान। लेट्स गो। जैसे अभी यू मैंने निकाल लिया ना, दिक्कत तो पता है स्टार्टिंग में अगर ये बंदे की गाड़ी फिसल जाए, पहली बात तो ये तुमने स्नो टायर होने चाहिए थारी गाड़ी में, तो फिसलेगी नहीं ना, तो भाई तो तुम मछली बन का हांडोगे। अब देखो जैसे मैंने ड्राइव में कर ली, या ऑटोमेटिक गाड़ी हो रहा है ज्यादातर कनाडा में, ये देखेंगे। तो मैं इसमें पता है कि सीधी लेके जानी है तुमने, टेढ़ी टाढ़ी नहीं घुमानी ज्यादा ही तुम, ना तो तुम टेढ़ी घुमाई और तुम फंस गए। यो हम निकल गए, आगे रास्ता साफ हो रखा है, अब आगे हम निकलेंगे। लाल बत्ती हो रही है, और स्नो में पता है कि एक दिक्कत और है, तुमने थोड़ा पहले तो वो लेकर चलना पड़ा है ब्रेक, ना तो एकदम ब्रेक मारे तारी गाड़ी फिसली और तुम आगे पाओगे लाइट तो हमेशा। ये देखो भाई मामला क्या हाल हो रखा है। चेक इट आउट, उत्तरी पैगा जम रहा। हाथ थर गए कती, ये देखो क्या बुरा हाल है। दिस इज कनाडा मैन। ये अपनी बत्ती होगी, ये हम निकलेंगे आराम आराम तो निकलेंगे कि गाड़ी फिसल ना जाओ। वो तेरी तिलका है भाई गाड़ी गति। कति आराम तो लेके जाना रहा हूँ 28 की स्पीड में, फिर भी गाड़ी इसी लागा जो करता है तिलकन ना रही हो, मतलब तिलका मतलब फिसल रहा है जो करता टायर। बहुत ध्यान से चलानी पड़ेगा भाई, ऐसे नो ड्राइव ना होती। यहाँ सुनो मैं कि मजाक का खेल नहीं, मजाक का खेल मानने के तब तू तरी सी उठ जाएगी। अरे देख वो वहाँ पे दिखता होगा ट्रक साफ करना आ रहा, वो ट्रक साफ करना आ रहा सुनो। गाड़ी चलता है
गाड़ी को चलना रही है, धीमे धीमे चल, लेकिन उन्हें खींच के चल रही है। पता है ना सारे रगड़े जाओगे यहाँ पे। वो देखो पुरानी गाड़ी का ये हाल हो जा भाई, ठंड में चलती को नहीं, फिर बैठ जाए, फिर उन्हें टो करवाते घूमो जैसे ये ना आ रहा था। ये सामने वाले जान लग रहे हो, और अपने आगे कितनी बर्फ पड़ी है। क्या मुश्किल है यहाँ पे, देखिए कितनी मुश्किल है चलाते होंगे भाई बंदे। सारी गाड़ी बर्फ में ढकी हो रहा है। बस यो आज का है, फिर तो ठीक हो जाएगा, फिर तो कल गर्मी गर्मी। अगर ध्यान से देखो ना, लाइन भी ना दिख रही कि लाइन है कहाँ पे, बंदा चल के रहा है उन्होंने नहीं पता। और जब भी स्नो पड़ा है ना, एक चीज देखो, दिन सा निकल आवा सारे का। मैं जब दिन में आया था ना, दिन में इतनी तेज रोशनी होती ना, स्नो पड़े थी और आँख नहीं खुल रहा, आँख में दर्द होने लग जा, इतना बुरा हाल हो जाए। ये आगे जैसे यो दिखना रहा है तुमने भाई, वो सिट गया, वो स्नो साफ करना था। जैसे अब इतनी दूर है, पहले तो ब्रेक लगानी शुरू करूंगा मैं, ना तो वहां जाकर मन लगाई गाड़ी रुके देगी, पर दूसरे के मन लाग कर रुकेगी। बस चलो अपनी बत्ती होगी। अरे ये देखो सही है, कनाडा में सारी चीज के स्वाद है भाई, इस चीज के मजे लेने पड़ाए थे हमने। ये देखो भाई टीम होटल्स, टीम होटल तो ऐसा जो कहते अपने इंडिया में टपरी नहीं होती कि चाय वाला हर जगह पाओगे, वैसे ही अपने यहाँ पे टीम होटल भी हर 2 कदम पर टपरी बना रखे भाई टीम होटल की। बस नुआ चाय का रेट थोड़ा महंगा है, और तो सब ठीक है। तो सारी गाड़ी कितने धीमे धीमे चलना आ रही है। वैसे जोन है वो 60 का, और गाड़ी वही है 40-44 तो ऊपर कित चलेगी, चलाओगे तो फिर फिसलेगी। ये देखो भाई रोड सारे साफ हो जाए। जैसे यो हाईवे पे चढ़ रहा हूँ मैं अभी, मतलब हाईवे 7 है वोन में, तो हाईवे 7 है, तो यहाँ पे मेन है हाईवे पे पहले बहुत जल्दी साफ हो जाए, फिर छोटे छोटे रोड है, फिर स्ट्रीट्स पे। ये देख रहे हो आपने, पहले तो सारा साफ पड़ा है, ये देखो बढ़िया साफ सुथरा। और यहाँ पे स्नो भी गेट दिया होगा, थोड़ी देर में ये स्नो भी नहीं दिखेगी इसमें। ये सामने दिखना रहा आपने ट्रक, देखो ट्रक, ये है ट्रक जो साफ करा रहा हाईवे के। ये मैं अपना राइट नहीं उठ जाऊंगा, देख का अपने ढंग था, कीचड़ माच रही रहती। आवाज भी आ रही है, आवाज सुनाता है, आवाज के चक्कर में मैं ना फिसल जाऊं। ये देखो 60 का जोन है और चाल 35 रही है, क्यों चल लेना इतनी तेज, बंदा चला होकर स्पीड इतनी नहीं पकड़े, थोड़ी सी थी। जैसे ये देखो हल्की सी स्टीयरिंग छोटूंगा ना, टेढ़ी मेढ़ी जान लग गई। इनका भाई फिर पैदल चलना बहुत भारी है, बहुत ही मतलब का है। शुक्र है मैं तो गाड़ी ले रहा हूँ, तो बहुत बुरा हाल हो जाए भाई कनाडा में। तो मैंने निकाली विंटर्स, बहुत बुरा हाल, तेल बड़ा महंगा ला रहा भाई, आज तो 154 है। देखते हैं कल भरवाऊंगा, आज तो तेल नहीं। ये देखो भाई सामने ये चलना है, और साथ के साथ नहीं सोल्ट फेंकल ला रहे हैं ताकि रोड साफ हो जाए, बर्फ पिघल जाए। ये देखो भाई कुकर गाड़ी ढक्की पड़ी है, और घर आगे ऊपर कुकर स्नो हो रही है। क्या बात है, क्या बात है, स्नो देखो, स्नो चेक करो, ये देखो मजेदार व्यू है ना।
है ना, सेक्सी व्यू, सेक्सी। कनाडा का बर्फ भी बड़ी मजेदार दिखती है। लेन तो दिख नहीं रही, लेन लेफ्ट लेना है, करूँ कैसा? ये देखो ये बंदा साफ करना रहे गाड़ी ने, पूरा ढक्का पड़ा है, कुछ नहीं दिखता। और इसी टाइम पे ना आपने क्या होता है, अगर आप पे घर ले रखे हो आप, तो आपने उसका ड्राइववे भी साफ करना पड़ेगा। अगर ड्राइववे साफ नहीं करोगे ना आप, तो अगर कोई बंदा फिसल गया तो सारी पेनल्टी आप पे आनी है उसकी, तो सारा खर्चा भी आपने देना है। तो ये फायदा वही हो जाए कि अगर बंदा अपार्टमेंट में रहता हो ना, तो उन्होंने साफ करने की टेंशन नहीं होती। बाकी घर में है तो भाई उसके फायदे भी अपने नुकसान भी होते हैं, हर चीज़ का अपना फायदा नुकसान है। तो अपार्टमेंट का ये भी फायदा हो जाए कि बंदे स्नो वनो का चक्कर नहीं है। और अगर जैसे मेरे पे है, अपने पे है अंडरग्राउंड पार्किंग, तो उसमें निकाल लूँ तो मैं स्नो के चक्कर नहीं होता। जैसे ये गाड़ी दिखना रहा है, ये है साइड वॉक साफ करा रही है वाली छोटी मशीन, ये छोटी मशीन साइड वॉक साफ करा रहा है जहाँ पे बंदे चलते हैं पैदल। बड़ी उसके लिए फिर अलग सा पिकअप ट्रक होता है। बाकी खतरनाक सन्नाटा सा होता है जो अगर कोई हॉरर फिल्म चल रही हो यहाँ पे। ये देखो बस ना, देखो TTC, टोरंटो ट्रांसिट कॉर्पोरेशन। ये बस देखो भाई, बस यहाँ पर इसी वगैरह पीली पीली, जैसे अब हॉलीवुड की फिल्मों में नहीं देखते, सेम मतलब हॉलीवुड में तो यही वगैरह। तो ठीक है, बढ़िया है। ये देखो मैं कहूँ था ना ड्राइववे साफ करने पड़ा है बंदा ना, तो कैसे ये लग रहा अपना ड्राइववे साफ करना ना। मेन बात ये है, अगर बंदा ताजी ताजी स्नो पड़ी और साफ कर लेना, कहीं जी साफ भी हो जाए ना, तो बाद में बर्फ जम गई फिर तो भाई साहब खुरसते रहोगे, उसने खुरस खुरस का परेशान हो जाओगे, साफ नहीं होगी। और तो ताजी ताजी स्नो पड़े तो बंदे सारी सही है, मतलब साफ कर दे उसने, फिर परेशानी ना होती। बाकी बस मैं भी घर पहुंचने वाला हूँ, 30 किलोमीटर दूर आया हूँ, वॉन में था और मैं रहूँ डाउनटाउन टोरंटो में। एक ही भाई ने देख लो भाई जंगा घेर के बैठ गया। अब मैं राइट मुड़ना, तो इतनी तो है मैं मुड़ जाऊंगा। यहाँ पे क्या है, अगर अब रेड सिग्नल है ना जैसे आपका, तो आपने एक फुल स्टॉप जरूर लेना है, पूरा स्टॉप लेना है, फिर आप राइट मुड़ सकते हो। इंडिया में जैसे आपने किया था कि लेफ्ट टर्न फ्री होता है, कनाडा में अपना राइट टर्न फ्री, राइट टर्न ले सकते हो आप। रेड लाइट में पहले अपना रुकना पड़ेगा, रुक कर फुल स्टॉप लेना है, स्टॉप साइन मानना पहले, तो वो रास्ता क्लियर है तब अपने चल पड़ो। और ये देखो जैसे मैं गलिया में आया हूँ, गलिया का हाल देखो आप। ये देखो आप अपने झोपड़ी वाले घर अपने कनाडा के। बाकी इसके बाद था अपने समर्स की वीडियो देखने को मिलेगी अपने चैनल पे। और जो लास्ट ईयर मैं बता रहा हूँ ना कि जैसे स्नो स्टॉर्म आया था, तो उसकी वीडियो आपने मिल जाएगी, आई बटन में मिल जाएगी, आपने शो हो रहा होगा अपनी स्क्रीन की राइट साइड में शो होगा अपना आई बटन, तो उसमें आप देख सकते हो। बाकी मेरी और वीडियोस देखने के लिए आपने पता ये क्या करना है, अब मेरे चैनल पर जाना है, चेकआउट करना है। पहले मैं घर पहुंच जाऊँ एक बार आराम तक, फिर आप तक घर पहुंच के दिखाता हूँ क्या हिसाब है। भाई आ गए हैं घर पे, पूरे 30-35 किलोमीटर चला कर आया हूँ, अरे बस घर में पहुँच गया। ये मेरी अंडरग्राउंड पार्किंग है, भीतर ला कर अपने इतना सुबह हो गया, अपने गाड़ी गुड्डी साफ हो पाओगी। यहाँ पे देखो कि आलू रहा है, यहाँ पे देखो स्नो का, ये बिल्कुल डाउनटाउन है भाई। ये लगाओ सीधा इन्हें साइड में, जा लगाई चाबी, और वो देखो सामने गेट खुल जाएगा इतना। और ये जो तुम सोच रहे हो ये रैंप है, रैंप का भी ये चक्कर है कि रैंप वैसा नहीं है कि बर्फ जमेगी और आपके गाड़ी फिसल जाएगी। रैंप है ETD वाला, तो बर्फ पड़ा है तो साथ के साथ पिघल जाए। ये अपनी गाड़ी उतर गई प्यार थे। भाई आराम से देख, गाड़ी का बात है, गाड़ी चलानी पड़ती है स्नो में देख कर। अगर नहीं देखोगे तो भाई तुमने राम देखेगा।
तो थोड़ी देख के चलानी पड़ा है ना। भगाओ तो बंदा भाई फिसलेगी। और कई बंदे हैं स्नो टायर नहीं लगवाते, 2 पीछे बचाए चक्कर में। 2 पीछे बचाए किस जाओगे जब जिंदगी ना रहनी भाई। तो अपना समय बढ़िया है, अपना 2 पीछे लगाओ। जय श्री राम। अपने पहुंच के भाई घर पे। अब माँ बंदी खाता हूँ गाड़ी का बाहर क्या हाल हो रहा होगा, 10 ही पाएगी पक्का। बैग उठा लूं यार। ये देखो नीचे कीचड़ लाग के कितना गंदा हाल रखा है गाड़ी का। सारी कीचड़ है वो गंदगी। ये देखो ये देखो भाई हीटेड रैम तो बर्फ पिघलता है। कितना बुरा हाल है बे, कितना बुरा हाल है। हे राम बर्फ, बस ये आखिरी बर्फ थी, बर्फ दिखने भी ना है। बाय बाय स्नो, मिलते हैं आपसे अगले सीजन में फिर कभी और। आप तो मिलते हो अगली वीडियो में। सब्सक्राइब करना ना भूलो और इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करना। द अरमान।